तो ये है दोस्तों कुएमारी वाटरफॉल, और इसका मैं अद्भुत दृश्य आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही अद्भुत नज़ारा है, और पहाड़ के किनारे पे मैं खड़ा हूँ, देख सकते हो। और किशन चौहान चिल्ला रहा है कि वहाँ क्यों खड़ा है। और घने जंगल के बीच मैं और मेरे मित्रगण, सिर्फ यहाँ पे 4 लोग हैं। और यहाँ पे बारिश बहुत तेज़ हो चुकी है, लेकिन फिर भी हम लोग नहाएंगे यार। प्लान नहाने का कैंसिल किए थे, इसको फिर से नहाने का प्लान बना लिए हैं। एक बार ज़िंदगी जीना है।